خالق كل مكان مكين وأفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وعلى محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم بزرگان ملت عزیز بھائیو ابھی پندرہ پارہ سورہ بنی اسرائیل اور جس کا دوسرا نام سورۃ الاسراء بھی بتایا گیا کہ الحمدللہ آج اس کی ابتدا ہو رہی ہے. اسی سورہ بنی اسرائیل کی سب سے پہلی آیت جو سرور کائنات فخر موجودات علیہ الصلوۃ والتسلیم کی معراج اور آپ کے عظیم سفر کا جس میں تذکرہ کیا گیا ہے اس بیان پر مشتمل ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اس آیت کریمہ کا ترجمہ ملاحظہ کیجئے, سبحان الذی اسرا, اس کی ذات پاک ہے, الذی اسرا بعبدہ, جو اپنے بندے کو لے گیا, لیلن, رات کے ایک حصے میں, من المسجد الحرامی, مسجد حرام سے, یعنی خانہ کعبہ سے, بیت اللہ سے, الی المسجد الاقصی, اس مسجد تک کہ جو فاصلے کے اعتبار سے سب سے زیادہ اس مسجد حرام سے سب سے زیادہ دور وہی مسجد تھی, یعنی مسجد اقصی سے مراد بیت المقدس, اس کو بیت المقدس بھی کہا جاتا ہے, جو فلسطین میں ہیں. الذی بارکنا حولہ, جس کے اطراف, وہ مسجد اقصی تک لے گیا کہ جس کے اطراف ہم نے برکتیں رکھی ہیں, لنریہ من آیاتنا, یہ لام علت کے لیے, کس لیے, تاکہ انہیں ہم اپنی نشانیاں دکھائیں, انہ هو السمیع البصیر, بے شک وہی سننے والا دیکھنے والا ہے. محترم حاضرین, اس آیت کریمہ کا ایک ایک کلمہ اپنے اندر بے شمار معانی کا سمندر رکھتا ہے کہ ہر ایک اپنی بساط اور حیثیت سے اس کے معنی کو اخذ کرتا ہے اور اس کے معنی سے فیض یاب ہوتا ہے. حقیقت میں جس واقعے کا اس میں ذکر کیا گیا, یہ اللہ کے رازوں میں ایک راز ہے. قرآن کریم کے معنی, مطالب اور علوم بے شمار ہے, جس کو شمار نہیں کیے جا سکتے. ایک معنی, مطلب وغیرہ تو اپنی جگہ ہے, اور بہت سے ایسے علوم بھی جو آج جیسے عدد کے اعتبار سے ہو, سائنس کے اعتبار سے ہو, سارے علوم کی طرف اشارہ کیا گیا. اس کی ابتدا بھی کسی کلمے سے, کسی حرف سے ہوتی ہے, اس میں بھی اسرار ہوتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ یہ میں جس واقعے کا ذکر کیا جا رہا ہے, یہ خود اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اس آیت کریمہ کی ابتدا سین سے ہوتی ہے, اس آیت کریمہ کا اختتام را پہ ہوتا ہے, سین اور رے, را کو دونوں ملا لیا جائے, اسے کہا جاتا ہے سرن, یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز اس میں بیان کیا گیا ہے کہ سبحان الذی کی ابتدا سین سے ہوتی ہے اور اس آیت کریمہ کی ابتدا البصیر, را پہ ہوتی ہے. یہ بھی یعنی گویا حروف کے ذریعے سے بھی اشارہ مل رہا ہے کہ اس میں ایک عظیم راز کو بیان کیا گیا اللہ کے حبیب کی عظمت کا. سبحان, اس آیت کریمہ سے ماقبل یعنی جو چودہ پارے کی جو اختتام میں جو آیت آئی ہے, اس سے ربط یہ بھی ہے, وہاں خصوصیت سے صبر کا حکم دیا گیا تھا کہ جب کفار کے شدائد اور ظلم کی انتہا بڑھ گئی تھی کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل اسلام پر, تو اس وقت صبر کا حکم دیا گیا تھا. اور اسی میں ایک آیت یہ بھی آئی تھی, وَلَا تَقُ فِي سَيْغِ مِمَّا يَمْكُرُونَ, کہ یہ جو مکر و فریب کر رہے ہیں اہل کفر, یہ جو
ये साजिशें कर रहे हैं, इससे तंगी महसूस मत कीजिए, इससे आपका दिल तंग ना हो। ये इशारा है, ये ज़्यादा क्या तंग कर सकते हैं, ज़मीन की कुछ फ़िज़ाओं को तंग कर सकते हैं ना, लेकिन आसमान की फ़ज़ाएँ आपके इस्तकबाल के लिए तैयार है। इसलिए अल्लाह ताला आसमान पर बुलाता है, आपको तसल्ली देता है। ला तकु फ़ी ज़ैक़ी मिम्मा यमकुरून से इसका एक गहरा रब्त है। और मेरा क्यों ही क्यों अपने दीदार से उशर फरमाया कि यकीनन अल्लाह का हर मुकर्रब बंदा, अंबिया तंबिया, मुकर्रब औलिया और अंबिया की ये शदीद यकीनन उनको ख्वाहिश होगी कि अल्लाह के दीदार से हम मुशर्रफ हो जाए। अल्लाह की दीदार की कौन अल्लाह के मुकर्रब बंदे को तमन्ना नहीं होगी, तो सारे अंबिया को रही। लेकिन मसला ये है कि किसी ने इजहार किया और बहुत से लोगों ने इजहार नहीं किया, बहुत से अंबिया ने इजहार नहीं किया। किसने इजहार किया? यही तमन्ना। इसका मतलब ये नहीं था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ही को तमन्ना थी अल्लाह को देखने की, और अंबिया को भी तमन्ना थी, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने इजहार कर दिया। क्या इजहार किया? कि रब्बी अरीनी अंजुर इलैक, ऐ मेरे रब कि मुझे अपना जलवा दिखा, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अरीनी मुझे बता, लफ्जी माना इसका उसके अतबार से तर्जुमा किया जा रहा है अंजुर इलैक। तो अल्लाह ने फरमाया काला लन तरानी, ऐ मूसा इस आलम में लन तरानी, यानी मतलब ये कि तुम मुझे हरगिज़ नहीं देख सकते, अगर देखना है तो इस पहाड़ को देखो, अगर तुम इसको देख सकते हैं तो मुझे देख सकोगे। लेकिन पहाड़ पर अल्लाह ने अपने सिफात की तजल्ली से तजल्ली, रिवायत में आता है कि सुई के नाके के बराबर जब अल्लाह ताला डालता है तो पहाड़ पाश पाश हो जाता है। अल्लाह ताला इशारा फरमाता है कर्रा मूसा फजअलहु दक्कन कर्रा मूसा सईका फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल, जब रब की तजल्ली पहाड़ पर हुई कि और फजअलहु दक्का, तो उस तजल्ली ने पहाड़ को चकनाचूर कर दिया। कर्रा मूसा सईका के और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिरे। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल जअलहु दक्कन कर्रा मूसा सईका, तो अब यकीनन यानी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार की ख्वाहिश तो सारे अंबिया से बढ़कर होगी। आपसे बढ़कर किसी को ये क़ुर्ब नहीं हासिल नहीं है। आप सारे अंबिया में सबसे ज़्यादा अल्लाह ने आपको आपके यानी आप पर सारे अंबिया की सियादत का ताज रखा है। तो यकीनन जब सबसे बढ़कर आपको तकर्रुब हासिल होगा तो यकीनन सबसे बढ़कर आपको तमन्ना होगी अल्लाह के दीदार की। और अल्लाह के हबीब किसी बात की तमन्ना करे और पूरी ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। कि बेशुमार मुकामात इस बात पर शाहिद है कि जहाँ अल्लाह के हबीब इस बात की ख्वाहिश करते फौरन आप उस बात की तमन्ना को पूरा कर दिया जाता, इजहार की भी ज़रूरत नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने तो इजहार किया, यहाँ तो ये दौलत बग़ैर इजहार के सोते में जगा कर मले आला की सैर कराई गई और अपने दीदार से मुशर्रफ कराया गया। और मलाइका की किसी भी जमात को भेजा जा सकता था, लेकिन किनको भेजा गया? सैयदुल मलाइका हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम, मलाइका के जो सरदार हैं हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम जिब्रील अलैहिस्सलाम, उनको भेजा गया और आपको अपने बारगाह में अपने बुलाया गया। तो यकीनन ये एक मेराज के वजूह बेशुमार वजूह में से कुछ वजह यह भी है कि आपकी इस ख्वाहिश को जो अल्लाह को देखने की थी अल्लाह ने बग़ैर तलब के अल्लाह ने पूरी कर दी। ख्वाहिश तो ज़रूर थी लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की तरह इजहार नहीं किया था। लेकिन अल्लाह ताला की इनायत देखिए कि आप किस ख्वाहिश को किसी को यह शर्फ नहीं मिला। सब अल्लाह को देखेंगे, कहाँ देखेंगे? जन्नत में देखेंगे। लेकिन इस आलम में होते हुए किसी को अपने दीदार से शर्फ नहीं कराया गया। ये सिर्फ खसूसियत, इसको कहते हैं कसायस। कसायस का मतलब ये है कि जो किसी को दिया गया और दूसरों को ना दिया गया, यानी उसको कसायस कहा जाता है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कसायस के में से सबसे अजीम खसूसियत यानी अगर है तो वो है मेराज। क्यों? इसलिए ये सबसे अजीम मौजज़ा यानी इसलिए ठहरा मेराज कि आप जानते हैं कि जन्नत में सबसे बड़ी नेमत क्या है? जन्नत में खाना पीना जो इंसान जो चाहेगा, वलकुम फिया मा तश्तही, जो कुछ तुम्हारा दिल चाहेगा जन्नत में फौरन हाजिर हो जाएगा। मेवा चाहेंगे तो उस वक्त मेवा बन जाएगा, उस वक्त मेवा सामने आ जाएगा, जो चाहे यानी जन्नत में यानी अल्लाह ताला ता फरमाएगा। लेकिन ये सारी की सारी नेमत एक तरफ, और एक उससे बड़ी अजीम नेमत कि एक जन्नती को उस नेमत के हुसूल में जो लज्जत मिलेगी न खाने में मिलेगी न पीने में मिलेगी, वो नेमत है अल्लाह ताला का दीदार। जो जिस तरह एक हफ्ते में एक दिन यानी माह यानी खसूसियत से जुमे का अहतमाम किया जाता है, इसी तरह आमतुल मुस्लिमीन यानी आम अल्लाह पर ईमान लाने वाले आम बंदों को हफ्ते में एक दिन, इसलिए आम का लफ्ज़ इसलिए बताया जा रहा है कि अल्लाह के मुकर्रब बंदों को नेमत तो रोज़ाना होगी लेकिन
یعنی عمومی طور پر جنتی کو ہفتے میں ایک دن یہ شرف عطا کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اپنے دیدار سے ان کو مشرف کرے گا, تو کسی چیز میں ایسی لذت نہیں ملے گی جو اللہ تعالیٰ کے دیدار میں ملے گی. تو پتہ چلا کہ ساری نعمتوں میں عظیم نعمت جنت, اور جنت کی نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت اللہ تعالیٰ کا دیدار جو جنتی کو ہوگا. کب ہوگا؟ میدان محشر کے قیام کے بعد اور قیامت کے بعد. اللہ تعالیٰ وہ شرف اللہ نے اپنے حبیب کو اسی دنیا میں عطا فرما دیا. اس لیے آپ کے خصوصیات اور آپ کے معجزات میں سب سے عظیم معجزہ معراج ہے. ارشاد, اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سبحان. اس واقعے کی ابتدا یعنی کس کلمے سے شروع ہو رہی ہے؟ سبحان, پاکی ہے. یہ عربی زبان کا طریقہ ہے, بعض مقامات پر فعل کو حذف کر دیا جاتا ہے, اس کی جگہ مصدر یعنی روٹ کو رکھ دیا جاتا ہے. یعنی ہم اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں, اللہ کی پاکی بیان کی جاتی ہے, اللہ کی ذات پاک ہے. اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنے کے, اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرنے کے دو طریقے ہیں, ایجابی طریقہ ایک سلبی طریقہ. ایجابی یعنی اللہ تعالیٰ کے یعنی عظمت اور کمالت کو بیان کرنا. اللہ خالق ہے, اللہ رازق ہے, یعنی اللہ وہی ہے, اللہ ممید ہے, یہ سارے کے سارے اس جیسے یعنی عظمت کے انداز کو کہا جاتا ہے حمد, اللہ کے کمالات کو بیان کرنا. اللہ تعالیٰ نقص سے پاک ہے, اس سے پاک ہے, لڑکے سے پاک ہے, لم یلد ولم یولد اس کی شان ہے, اور بیوی سے پاک ہے, ہر قسم کے نقص سے پاک ہے. اس قسم کی انداز کو اختیار کرنے کو کہا جاتا ہے تسبیح. تو اس لیے یعنی تعریف وہ معتبر ہے کہ اس سے پہلے تسبیح ہو. اس لیے اللہ تعالیٰ کی جب عظمت بیان کی جاتی ہے پہلے تسبیح بیان کی جاتی ہے پھر تعریف کی جاتی ہے. جیسے سبحانک اللہ وبحمدی کا سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر. اس لیے حمد سے پہلے تسبیح کو بیان کیا جاتا ہے. تسبیح کی بہت بڑی فضیلت ہے, بلکہ نماز کے اندر جو سب سے زیادہ یعنی جس ذکر کا ہمیں حکم دیا گیا وہ تسبیح ہے. نماز پڑھتے ہیں اس کی ابتدا ہوتی ہے تسبیح سے, سبحانک اللہم وبحمدی کا. رکوع میں جاتے ہیں اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں سبحان ربی العظیم. سجدے میں جاتے ہیں اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں سبحان ربی العلیٰ. اللہ کی کوئی حقیقی تعریف نہیں کر سکتا جب تک کہ تسبیح نہ کرے. کئی مرتبہ میں عموماً اس سے پہلے کے تفاصیل میں عرض کر چکا, اگر تسبیح بیان کرنے کا حق سلیقہ اگر کسی قوم کو دیا گیا ہے, امت مسلمہ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو دیا گیا. کیوں کہ یہود و نصارہ تسبیح وہ صرف ظاہری طور پر تو کہہ لیں گے لیکن حقیقی تسبیح بیان نہیں کر سکتے. کیوں کہ اللہ کے ساتھ شریک قرار دیتے ہیں, انبیاء کو بیٹا قرار دیتے ہیں, اللہ کی ذات ہر قسم کے نقص سے پاک ہے. اس لیے حقیقت میں تسبیح اگر کوئی بیان کرتی ہے تو امت محمدیہ ہی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتی ہے. اس لیے یعنی کثرت سے یعنی اذکار میں تحمید سے پہلے اللہ کی ہم سے پہلے تسبیح کا ذکر کیا جاتا ہے. لیکن تسبیح ایک تعجب کے مقام پر بھی بولی جاتی ہے. انتہائی کوئی غیر معمولی محیر الوقوع واقعہ اگر جب آتا ہے تو اس وقت تسبیح بیان کی جاتی ہے. تو تسبیح جیسا کہ ابھی آپ سن چکے ہیں ہر قسم کے نقص اللہ کو پاک قرار دینا, یہ کون سا موقع تھا کہ جہاں یہ بیان کیا گیا؟ حقیقت یہ ہے کہ آنے والا جو یعنی واقعہ بیان کیا جا رہا ہے عام عقلوں کے اعتبار سے انتہائی حیرت میں ڈالنے والا واقعہ ہے, لیکن جن کے دلوں کے اندر شک کی بیماری ہے, جن کے دلوں کے اندر نفاق کی بیماری ہے کہ ممکن ہے انکار کر دے, اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جو آنے والا واقعہ اس میں معمولی بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں, کیونکہ لے جانے والا ہر قسم کے نقص اور عجز سے پاک ہے. یعنی اللہ کے حبیب کے معراج پر شک کرنا گویا اللہ کی قدرت کو چیلنج کرنا ہے, اللہ کی قدرت میں شک کرنا ہے کہ اللہ اتنا عظیم سفر اپنے محبوب کو نہیں کرا سکتا, یہ لازم آئے گا. اس لیے اللہ نے اس واقعے کے بیان کرنے سے پہلے اپنی ذات کو ہر قسم کے نقص اور اس سے پاک قرار دیا کہ دیکھو جانے والے سے بڑھ کر لے جانے والے کو دیکھو. کہ لے جانے کے جانے والا یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ میں گیا, بلکہ لے جانے والا کہہ رہا ہے کہ میں لے گیا. وہ کون ہے؟ سارے کائنات کا خالق و مالک لے گیا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کی ذات پاک ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ, جو اپنے بندے کو لے گیا. الذی اس کو عربی میں کہتے ہیں اس میں موصول, انگلش میں کہتے ہیں ریلیٹیو پروناؤن, جیسے انگلش میں ہو WHO استعمال کیا جاتا ہے. کون لے گیا اس کو صراحتاً ذکر نہیں فرمایا. بی عبدی ہی عبد کس کو لے گیا؟ اب تو اور بھی انبیاء ہے, اس کو بھی صراحتاً بیان نہیں کیا. کیوں؟ یہ عربی زبان کا قاعدہ ہے, جب کوئی شے مطلق ہوتی ہے تو اس کا فرد کامل مراد ہوتا ہے. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو اعلیٰ سے اعلیٰ یعنی اس کا معنی ہوگا وہ مراد لیا جائے گا. مثلا اسے سمجھنے کے لیے عرض کروں, ذالک الکتاب لا ریب فیہ,
ये वो किताब है जिसमें कोई शक व शुबा नहीं। किताब तो बहुत से हैं, लेकिन जो किताब की जिससे बढ़कर किसी किताब की अजमत नहीं, वो कौन सी किताब हो सकती है? अल्लाह कलाम, कुरान करीम, हकीम। तो अल किताब जब मुतलक कह दिया गया तो कुरान करीम से बढ़कर कोई किताब नहीं हो सकती, इसलिए अल किताब कहकर कुरान करीम मुराद लिया जाए। अल्लज़ी हु मखलूक भी है, हु मखलूक के अंदर नेक भी है बद भी है। अल्लज़ी हु लाखों करोड़ों अनगिनत चीज़ें हैं, लेकिन हु जो आखिर जो सारे के सारे जितने मखलूका सारी चीज़ें का जो मालिक खालिक है, हकीकत में अगर कोई है, अगर हु है तो अल्लाह की ज़ात है, इसलिए अल्लज़ी से मुराद अल्लाह ही को लिया जाएगा। क्यों? कि अल्लज़ी का कामिल माना, हु का कामिल माना कौन होगा? कि उसी की ज़ात होगी, वही हकीकत में उसका वजूद ही उसी का वजूद वही वजूद है, उसी को वाजिब वजूद कहा जाता है। सब मुमकिन वजूद है, एक ज़माने में थे, एक ज़माने में नहीं थे, फिर हुए ना हो गए, हकीकत में ये सारी के सारा आलम फना होने वाला है, जिसकी ज़ात हमेशा हमेशा के लिए बाकी है, अल्लज़ी उसी की ज़ात है। इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ अपने नाम की सराहत नहीं फरमाई, क्योंकि अल्लज़ी जो आने वाला जो वाकया बयान किया जा रहा है, इतनी अजीम इख्तियार और कुदरत का मालिक अल्लाह के अलावा कोई नहीं हो सकता, इसलिए अल्लज़ी कहते ही अगर किसी की तरफ जहन अगर जा सकता है तो अल्लाह ही की ज़ात ही की तरफ जाता है, और जिसकी तरफ जहन जाता है नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने फरमाया इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, बेशक हमने इसको लैलतुल क़द्र नाज़िल किया। किसको जिक्र नहीं किया? क्योंकि सारे यानी अरब जानते हैं कि जिसकी अजमतें यानी के चर्चे सारे यानी अरब में हो रहे हैं, सारे लोगों में हो रहे हैं, इस किताब के अलावा कोई किताब नहीं है, इसलिए अल्लाह ने डायरेक्ट यानी कुरान करीम की पहली आयत है, इससे पहले कोई जिक्र नहीं है, प्रोनाउन से जिक्र फरमा दिया, वी रिवील्ड इट यानी हमने इसको नाजिल किया। किसको नाजिल किया? कि जो अजमत में जो आला अरफा है, जिसकी अजमत आला अरफा हुआ करती है, उसके नाम लेने की जरूरत नहीं है, इशारा भी करते तो समझ जाएंगे, अल्लज़ी नाम लेने की जरूरत नहीं है। अगर अल्लज़ी हकीकत में इशारा आने अगर कोई है तो अल्लाह की ज़ात है, अभी अब्द ही, अब तो बहुत से हैं, लेकिन अब्द कामिल अगर कोई है सारे कायनात में जिस अब्द को सबसे बड़ा तकर्रुब हासिल है तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो अब्द अल अब्दुल कामिल जिसे कहा जाए, अभी अर्ज किया गया कि जब मुतलक कहा जाता है तो कामिल यानी माना लिया जाता है, फर्द कामिल मुराद लिया जाता है, किताब वो किताब जो कामिल है, कामिल तौर पर किताब कौन सी किताब है? अल्लाह का कलाम है। इसलिए बंदे कामिल कौन है? अगर बंदे अकमल कौन है? वो सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो खातिमुन नबीइन रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की ज़ात हो सकती, इसलिए नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे अपने ज़ात का की तरफ इशारा फरमाया, अपने हबीब की तरफ इशारा फरमाया कि बंदों में जिनकी अजमत मुसल्लम है और वह तो खालिक कायनात ही है, अल्लज़ी असरा बिअब्दिही ही। असरा के माने हैं सरा रात में चलना, असरा रात में ले जाना, असरा यसरी कि रात में ले जाना। तो ये कब हुआ सफ़र? रात में हुआ। किसको ले गया? अपने बंदे को। तब रात का जिक्र आ ही चुका था, फिर लैलन क्यों फरमाया? लैलन के माने रात का एक हिस्सा, रात का हिस्सा, ये बताने के लिए। अगर लैलन नहीं आता तो असरा से लोग समझते कि रात भर ये सफ़र हुआ, कोई रात में सफ़र किया का मतलब कि रात भर, उमूमन ये ख्याल जाता कि रात भर सफ़र हुआ, ये बताने के लिए कि रात भर ये सफ़र नहीं हुआ, रात के एक हिस्से में हुआ। लैलन इंडिफिनेट नाउन, अरबी में इसको इसमें नकीरा कहा जाता है। और अल्लैल होता अगर ये कहा जाए असरा अल्लैल, जैसे मिसाल तौर पर साफ़र तो अल्लैल अगर अरबी में कहा जाए तो मैंने रात में सफ़र किया का मतलब ये है कि रात भर सफ़र होता रहा। साफ़र तो लैलन अगर कोई नकीरा इंडिफिनेट नाउन कहा जाए तो रात भर सफ़र नहीं हुआ, रात के कुछ हिस्से में हुआ। अल्लाह ताला इतना अहतमाम फरमाए बताने के लिए कि इतना अदीम वाकया जो हुआ और रात के एक थोड़े से मुख्तसर से हिस्से में हुआ, ये बताने के लिए असरा फेल के अंदर वो माने खुद बखुद हो रहे थे रात में ले जाने के, मज़ीद अल्लाह ताला ताकीदन फरमाया ये रात भर नहीं हुआ, लैलन रात के एक हिस्से में हुआ। असरा कौन ले गया? वो ज़ात जो सारे कायनात के खालिक व मालिक है। किसको ले गया? बी अब्दी ही, अपने बंदे को। अब रहा ये कि लफ्ज़ अब्द क्यों फरमाया? बताया गया कि बताने के लिए कि आगे चल के अल्लाह अलीम गैब व शहादत जानता है, आगे चल के लोग बहस करेंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज रूहानी हुई, ख्वाब में हुई, या हकीकत में रूह माल जिस्म जसद के साथ हुई? तो अल्लाह ने लफ्ज़ अब्द कहकर सारे के सारे शकूक को ख़त्म कर दिया कि देखो अपने महबूब को हमने बुलाया तो सिर्फ रूह से नहीं बुलाया, रूह यानी माल जिस्म मार रूह हमने बुलाया। क्योंकि अरबी दबा में अब्द कहकर पूरे कुरान करीम में आप एक मुकाम पे नहीं बता सकते, अब्द कहकर सिर्फ रूह मुराद लिया गया, उसके जिस्म को छोड़ दिया गया। जो अब्द कहा जाएगा तो उसका जिस्म मार रूह मुराद लिया जाएगा, इसलिए अल्लाह ने अब्द इसलिए फरमाया
क्योंकि नबी का लफ्ज का इतला ऐसे भी हो सकता है कि जहाँ ये जिस्म भी वजूद में ना आए, क्योंकि अल्लाह के भी फरमाते हैं मैं उस वक्त नबी था जबकि आदम रूह जसद के दरमियान थे, अभी इंसानियत की इब्तिदा भी नहीं हुई थी कि अल्लाह ताला अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं नबी था, इसलिए अल्लाह ने अभी नबी ही के बजाय अब्द ही फरमाया ताकि मेराज जिस्मानी की एक बयीन दलील हो जाए, पाक है औजाद जो अपने बंदे को ले गया। और ये कि आने वाला वाकया अगर वही लुकुल नहीं होता था तो फिर ये सुबहान कहने की जरूरत नहीं थी, सुबहान ये कहना बल्कि आयत करीमा का पहला लफ्ज ही मेरा जिस्मानी की दलील है। ख्वाब में क्या क्या नहीं होता है जो जिस नामुमकिन है वह भी होती है, ख्वाब में होना कोई यानी मतलब ये कि यानी काबिल इनकार नहीं हो, उमन अम्र नहीं हुआ करता, इसलिए ये वाकया हकीकत में हुआ, कहीं शक व शुबा ना करे, इस शबे शक व शुबे को बातिल करने के लिए अल्लाह ने फरमाया उसकी ज़ात पाक है, यकीनन ये अपना अदीम सफ़र अपने यानी महबूब को अपने हबीब को ये सफ़र करा सकती है, इसलिए सुबहान से शुरू फरमाया फिर अपने हबीब का जिक्र अब्द से फरमाया ताकि मेराज जिस्मानी की बय्यिन और वाज़ह दलील बन जाए। अल्लज़ी असरा बिअब्दी ही, तो अल्लामा इक़बाल ने इस मौके पर और भी मुफस्सिर किराम ने फरमाया अब्द और अब्दी ही में बहुत बड़ा फ़र्क है, एक अब्द तो सभी है लेकिन अब्दुल बनना, उसका बंदा बनना, उसका बनना ये नहीं मामूली नहीं है, ये कमाल है। तो अब्द और अब्दी ही में फ़र्क ये बताते हैं, अब्द वो है जो रब की रिदा चाहे, अब्दू वो है रब उसकी मर्ज़ी का लिहाज करे, रब उसकी मर्जी के लिए कैसे रियाज करे, तो चुनाचे अगर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते हैं कि क्या बन जाए कि क़िबला बैतुल्ला बन जाए, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि फलन वल्ली कद नरा तकल वजहक फिस समा, हम आपके चेहरे का बार बार आसमान की तरफ पलटना देख रहे हैं कि फलन वल्ली ने क़िबला तरदाहा, हम आपके रुख को उसी की तरफ फेर देंगे जिसको आप चाहते हैं। ये अब ये किसका मुकाम है, ये अब्दी का मुकाम है, अब्दू का मुकाम है। तो बताया गया कि यकीनन अभी अर्ज़ किया गया कि अल्लाह ताला की दीदार की ख्वाहिश सारे अंबिया में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगी, तो इसलिए अल्लाह ताला ने बगैर तलब के आपको अपने रूयत से मुशर्रफ़ फरमाया। एक मौके पर तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक मौके पर किसी मामले में अल्लाह के हबीब के वही उतरी तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ ने फरमाया कि रब तो तुम्हारी ख्वाहिश में तुम्हारी मर्ज़ी को पूरा करने में जल्दी करता है, यानी जब कोई ऐसा मामला हो जाता है तो रब यानी तुम्हारी यानी जो रज़ा को तुम्हारी ख्वाहिश को पूरा करने में यानी जल्दी फरमाता है। तो यहाँ तक आपने फरमाया तो अब इरशाद होता है कि असरा भी अब्दी ही अपने बंदे को ले गया, और ये भी कहा जा सकता था बुलाया, लेकिन जो ले जाने में जो अदमत शान है यानी मतलब है कि आपके सफ़र के हर जुज़ में अल्लाह की खुसूसी मैयत और अल्लाह ताला की खुसूसी नुसरत, अल्लाह ताला की खुसूसी इनायतें यानी अल्लाह ताला की आपके साथ थी, इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि जो अपने बंदे को ले गया। तो ये वाकया यानी कब हुआ, रात में हुआ, रात में क्या हुआ, मेराज ये अल्लाह उसके हबीब के दरमियान में असरार और रूज की रात थी, असरार की अता किए जाने की रात थी, असरार का ताल्लुक दिन से बढ़कर रात से हुआ करता है, इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम का सबसे पहला नुजूल जो हुआ अल्लाह ने उसकी इब्तिदा दिन में नहीं फरमाई रात से फरमाई, इरशाद फरमाया इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलति मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, इसलिए जैसे कुरान करीम बेशुमार असरार से भरा हुआ है इसे मेराज की रात भी बेशुमार असरार पर मुश्तमिल है, इसलिए अल्लाह ने इसके लिए भी रात का वक्त मुंतखब फरमाया। फिर दिन का यह भी बताया गया कि अल्लाह के हबीब अगर चंद लम्हे के लिए भी अगर यानी सहाबा की नज़र से ओझल हो जाते कि पता चलता है कि अल्लाह के हबीब का पता नहीं है तो वो शिद्दत कर्म में मुब्तला हो जाते, एक शदीद तकलीफ उन्हें महसूस होती, दिन में होता तो सहाबा इतनी दूरी बर्दाश्त नहीं करते, इसे अल्लाह ने यह सफ़र आपको रात में करवाया। और कब हुआ इसके बारे में बताया गया कि मेराज के बारे में मुख्तलिफ सन आए हैं, लेकिन मशहूर मारूफ ये है कि यह हिजरत से तकरीबन यानी 3 साल पहले हुआ, कि यानी मशहूर मारूफ रिवायत के मुताबिक 10वीं हिजरी में हुआ या 11वीं हिजरी में वाक़ पेश आया, लेकिन मशहूर मारूफ 11वीं हिजरी है, क्यों, इसलिए कि 10वीं हिजरी में हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हुआ, 10वीं हिजरी में आपके चचा हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हुआ, इसलिए 10वीं हिजरी को हिजरी नहीं 10वीं अहद नबूवत, हिजरी तो हिजरत के बाद हुई, हिजरत से पहले जो सन है तो उसको सन को अहद नबूवत से मुराद लिया जाता है, कि यानी मतलब ये कि नबूवत के 10वें साल जिसमें हज़रत उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा का इंतकाल हुआ और हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हुआ, तो इसलिए इस साल को आमुल हुज़्न से तारीख़ की किताब में ताबीर किया जाता है, यानी गम का साल, अल्लाह के हबीब से जो क़ुर्बत थी ऐसे करीब लोग इस दुनिया से गुजर गए, तो अल्लाह ने इसलिए एक वजह यह भी बताई जाती है कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब की तसल्ली के लिए 10वीं हिजरी में या 11वीं हिजरी में यानी अपने बारगाह में बुलाया
اور اپنے آسمان و زمین کی نشانیاں بتایا اور اپنے دیدار سے شرف فرمایا تاکہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو تسلی ہو, تسلی کا سامان ہو جائے. اور معراج کب ہوئی؟ بتایا گیا کہ رجب کی 27ویں رات پیر کا دن تھا, تو سب سے پہلے وہی بھی پیر کے دن نادل ہوئی, اور یعنی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پیر کے دن ہوئی, معراج بھی پیر کی رات ہوئی, اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ہجرت جو فرماتے ہیں پیر کے دن, اور اس دنیا سے پردہ فرماتے ہیں پیر کے دن. تو چنانچہ کہاں ہوئی یہ معراج؟ معراج مدینہ میں نہیں ہوئی. اگر مدینہ میں ہوتی تو کہنے والے یہ کہہ دیتے کہ جو اہل مکہ تھے, جو منکرین تھے, اپنے چاہنے والوں میں جو چاہے آپ نے دعویٰ کر دیا, اس لیے مکے میں ہوئی تاکہ کفر بھی اس واقعے کی عظمت کو جان لے, اس سفر کی عظمت کو جان لے. اس لیے دشمنوں کے اندر ہوئی. فضیلت تو وہ ہے جس کا دشمن بھی اعتراف کرے. جب آپ واپس آئے تو بعض نے بطور یعنی اس کے کہ یعنی حقیقت کو کا پتہ چلانے کے لیے جب مسجد اقصیٰ تشریف لے گئے تو یہ بتاؤ کہ مسجد اقصیٰ میں کتنے دروازے ہیں, فلاں کتنے ہیں, فلاں کتنے ہیں. تو اللہ کے حبیب نے ساری چیزیں بتائی, اور راستے میں جو جو قافلے گئے ہمارے قافلوں کو کیا ہوا من وان بتا دیا, تاکہ یعنی مطلب یہ کہ واقعہ آپ کی عظمت کی دلیل بن جائے, اور تاکہ یعنی اس کے بعد کا سفر ہے اس کے لیے دلیل بن جائے کہ واقعی جب یہ واقعہ رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک جانا, اس کے لیے تقریباً کم از کم ایک مہینہ, بعض روایت کے مطابق 40 دن کا سفر درکار تھا. رات اگر رات بھر بھی جاتے تو پھر بھی یعنی اس زمانے میں ممکن ناممکن تھا کہ ایک رات کے اندر کوئی اتنا سفر کر سکے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے خصوصیت سے اس آیت کریمہ میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک ہی کا ذکر فرمایا. یہ بطور میرا کی دلیل کے ہے کہ کیا وجہ ہے کہ آسمانوں کی سرحد میں ذکر نہیں کی گئی. اگر آپ یہ فرماتے کہ میں مسجد اقصیٰ گیا, میں سدرۃ المنتہا گیا, میں آسمانوں میں گیا, کہ کافروں نے تو آسمانوں کو نہیں دیکھا تھا, کافروں نے تو سدرۃ المنتہا کو نہیں دیکھا تھا, کافروں نے جنت و دوزخ کو نہیں دیکھا تھا, اس لیے وہ دلیل نہیں بن سکتی تھی. معراج کے دلیل کے طور پر اللہ تعالیٰ نے سرحد سے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا ذکر فرمایا, کیونکہ کافر مسجد اقصیٰ کو دیکھ چکے تھے لیکن یہ ساری چیزیں نہیں دیکھے, انہیں نے نہیں دیکھا تھا. اس لیے خصوصی سے اللہ تعالیٰ نے بطور دلیل معراج کے اس کی صراحت فرمائی. یہ کہاں سے شروع ہوا سفر؟ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ. کہ مسجد حرام, اس کا نام مسجد حرام کیوں رکھا گیا؟ مسجد کا نام تو سب جانتے ہیں کہ مسجد سجدہ گاہ, کہ سجدہ کرنے کی جگہ, اللہ کی عبادت کرنے کی جگہ. مسجد وہ مقدس مقام ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ جہاں کی عبادت گھر کی عبادت سے 27 درجے, جہاں کی نماز گھر کی نماز سے 27 درجے فضیلت والی. احادیث کریم میں بتایا گیا کہ اب رہا یہ کہ مسجد حرام کی عظمت کا کیا کہنا. مسجد حرام کی عبادت, مسجد حرام کی عبادت 1,00,000 یعنی نمازوں کا ثواب. اگر کسی اور مقام پہ نماز ادا کرتے ہیں, مسجد حرام میں ادا کرتے ہیں, اس نماز میں مسجد حرام کی نماز کے درمیان کیا فرق ہوگا؟ 1,00,000 نمازوں کا ثواب مسجد حرام. کیوں؟ یہ بھی مسجد ہے, وہی مسجد ہے, یہ بھی مسجد ہے, وہی مسجد ہے. بات یہ ہے, یہ مسجد ہم نے اختیار کی. بھئی یہ مقام پہ ہم مسجد بنانا چاہتے ہیں, ہم نے مسجد بنا دیا. اللہ نے آپ کو جو اختیار دیا نا, اس اختیار کی بنیاد آپ نے اختیار کیا. اور مسجد حرام کو کس کو اختیار کیا؟ کس نے بتایا کہ مسجد بنائی جائے؟ سارے کائنات کے خالق و مالک نے اس کو اختیار کیا. اس اختیار کی وجہ سے سارے کائنات میں حصہ والا عرفہ ہو گیا. اس کا اختیار یہ رب کا اختیار کیا ہے. اس لیے سارے بندوں میں انبیاء کرام کو عظمت کیوں حاصل ہے, مرسلین کو عظمت کیوں حاصل ہے؟ یہ اللہ کے سلیکٹڈ ہے, مخلوق کے نہیں. اللہ یتیم رسول ہی میں شاء, اللہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہے منتخب فرما لیتا ہے, لوگوں میں سے منتخب فرما لیتا ہے. تو یہ اللہ کے منتخب, اللہ کے سلیکٹڈ ہے, اس لیے منتخب ہے. مسجد حرام یہ اللہ کی سلیکٹڈ شدہ اللہ کا انتخاب کیا ہوا یعنی مقام ہے, اس لیے اس کی عظمت سارے مسجدوں میں مسلم ہے. مسجد حرام, حرام کا نام کیوں ہے؟ حرام کیا معنی؟ محترم کے معنی. حرام کے اصل معنی محترم کے معنی ہیں, کہ یعنی جس کے تقدس کا لحاظ کیا جائے. حرام کے معنی ممنوع کے بھی ہیں, جیسے آپ کہتے ہیں ممنوع ہے, تو پھر ممنوع کے معنی کیا ہے؟ وہ چیزیں جو کسی اور مقام پر جائز ہیں وہاں ممنوع ہیں. کسی کو ستانا, ستانا تو کہیں ممنوع ہے, مطلب جانور کو اٹھانا خواہ مخواہ کے, شکار کرنا, اور یعنی جو آپ جانتے ہیں کہ یعنی جو حج کو جاتے ہیں تو بہت سے احرام کی ممنوعات ہیں, کچھ حرم کی ممنوعات ہیں. اس اعتبار سے اس کا نام یعنی اگر حرام کے معنی تقدس کے لیے جائیں تو بالکل ظاہر ہے. حرام کے معنی اگر ممنوع کے لیے جائیں تو بہت سی باتیں جو اس علاقے میں یعنی جو منع کر دی گئی, اس اعتبار سے اس کا نام مسجد حرام رکھا گیا. تو مسجد
अब रहा ये कि जिसको हदूद हरम भी कहा जाता है, हदूद हरम में बहुत सी चीज़ें नहीं मतलब ये कि जो खारिज हदूद हरम में जायज़ है, मसलन अगर किसी कोई कत्ल करके हदूद हरम में आ जाए उसे कत्ल नहीं कर सकते, लेकिन क्या हो सकता है ख्याल करें तो ऐसे लोग कत्ल करके आएंगे और चले आएंगे, नहीं उसके उसूल है कि यानी वहाँ की हुकूमत उसे मजबूर कर देगी निकलने में, खाना पीना बंद कर दिया जाएगा, बैकआउट किया जाएगा, उसे सज़ा देना हो तो हरम से निकाला जाएगा, हरम हदूद हरम से निकाल कर उसे सज़ा दी जाएगी। तो मस्जिद हराम के उसूल देखिए, फ़िक़ाही किताबें तफसील से आए, हदूद हरम के मसाइल तफसील से यानी फ़िक़ाही किताबें आए हैं। अब रहा यह कि ये आखिर क्या बात है कि कहीं 3 यानी मील पर हरम है तो कहीं 7 मील पर हरम है, हदूद जो हरम है तो जिसके अंदर मस्जिद हराम है, तो इसके कई इसके बारे में कई रिवायतें आई हैं। एक मशहूर रिवायत ये है कि जब हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम इस आलम में तशरीफ़ ले आए तो अल्लाह ने एक आपके साथ एक पत्थर भी उतारा जिसे सारी दुनिया हजरे अस्वद के नाम से याद करती है। हजरे अस्वद क्योंकि रोशन था, जन्नत का पत्थर था, लेकिन लोगों के गुनाहों को चूस चूस कर ये पत्थर जो इंतहाई जो शफाफ नूरानी था ये सियाह हो गया। किस वजह से? तो मुसलसिल लोगों के गुनाह की वजह से वो पत्थर की वो सफ़ेदी ख़त्म हो गई, लेकिन अजमत और वो उसकी अभी भी वही बाकी है, लेकिन ज़ाहिरन उसका रंग बदल गया। तो उस नूरानी उसकी नूरानी जहाँ जहाँ ज़मीन के हिस्से तक पड़ी वहाँ हरम कहलाया। यही वजह है कि क्योंकि एक मुकाम पर 3 मील है, एक मुकाम पर 7 मील है, कहीं नशे व फहाज होता है, कहीं ज़मीन हमवार होती है तो दूर तक रोशनी चली जाती है, कहीं ज़मीन हमवार नहीं होती तो दूर तक नहीं जाती। तो जहाँ जहाँ जिस हिस्से तक उसकी रोशनी पहुँची उसे हरम करार दिया गया, उसके अहकाम दुनिया के और मकामात से हटकर यानी करार पाए, और यानी बहुत सी चीज़ें वहाँ दूसरे मकामात पर जो जायज़ हैं वहाँ ममनू करार दी गई, इसलिए उसका नाम हराम रखा गया और हरम रखा गया। तो मस्जिद हराम से कहाँ ले जाया गया? मस्जिद अक्सा। अब अहादीस करीमा में जैसे बुखारी मुस्लिम वगैरह की रिवायतों में यह भी आता है कि किसी रिवायत में आता है कि मैं हतीम में था, किसी रिवायत में आता है कि मैं मस्जिद हराम में था। मस्जिद हराम और हतीम तो एक ही जगह है, मताफ़ी के हिस्से में है। और किसी रिवायत में अलबत्ता ये आता है कि मैं उम्मे हानी बिन्त अबी तालिब के घर था, अबू तालिब के यानी साहिबजादी, ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाजाद बहन हैं, उम्मे हानी फूफी नहीं, बाद लोग गलती से फूफी कहते हैं, कि उनके घर में आराम कर रहा था, उस हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए, अल्लाह ताला का हुक्म आया, तो बताया गया कि इसमें कोई तजाद नहीं, इन रिवायतों में कोई इसलिए नहीं है कि ये खाने काबा के अतराफ़ यानी सारे के सारे घर थे, बल्कि बताया गया जो आज आप दरवाजे दिखाई दे रहे हैं ये फला दरवाज़ा फला दरवाज़ा, तो ये दरवाजे नहीं थे, दरवाजे तो बाद में कायम हुए हैं, बल्कि जो कबीले के जो बड़े बड़े सरदार थे, बड़े बड़े लोग थे, उनके घरों के जो दरवाजे थे वो कबीले के नाम से ही मशहूर थे, कभी नहीं मतलब बाबे फनी मखज़ूम, बाबे फला, बाबे फला, बाबे फला, यानी वो उनके जो घर के दरवाजे थे वो हरम में दाखिल होते थे, गोया हरा मताफ जो था वो उनके घर से बिल्कुल लगा हुआ था। इसलिए ये कहना भी सही है कि उम्मे हानी बिन्त अबी तालिब के घर में था, ये कहना भी सही है कि मैं बैतुल हराम में था, क्योंकि बैतुल्ला और घर में कोई फ़र्क नहीं था, बल्कि जो ही अपने घर से निकलते तो मताफ़ के अंदर आ जाते थे। तो इसलिए इन दोनों रिवायतों में तजाद नहीं है। तो चुनाच बताया गया कि मस्जिद हराम से कहा क्या किया गया, मस्जिद हराम में आपके सीने मुबारक को शक किया गया, शरह सदर का वाक़ मुख्तलिफ़ मौके पर बचपन में यानी जवानी में और ख़ास तौर पर मेराज के मौके पर आपके सीने मुबारक को सीने से लेकर नाक तक शक कर दिया गया, आपके दिल मुबारक को निकाला गया। मुस्लिम शरीफ की रिवायत में है सोने का तश्त जाया गया, उसमें रख कर आब जमजम या आब कौसर के ज़रिए से धोया गया, फिर इस मुकाम पर रख दिया गया। तो अंदा लगाइए कल्ब मुबारक को निकाला जाना और धोना, और किसी हदीस में जिक्र नहीं आता कि खून के फव्वारे फूट पड़े, तो पता चला कि अल्लाह के हबीब बग़ैर दिल के भी रह सकते हैं। एक वक्त वो था कि जब बग़ैर जिस्म के रह सकते हैं तो बग़ैर दिल के भी रह सकते हैं। बग़ैर जिस्म के जब नबी थे, जब अभी बशरियत का यानी वजूद अमल में नहीं आया था, ये बताने के लिए कि देखो कि अल्लाह के हबीब अपनी हयात के लिए दिल के मोहताज नहीं, सारी दुनिया दिल की मोहताज है। अगर दिल निकाल दिया जाए, और उस ज़माने में मेडिकल साइंस का इंसान ने काब भी नहीं देखा था कि दिल का कोई ताल्लुक ना हो, निकाल दिया जाए फिर भी जिंदा रहे। तो जनाच अंदर लगाइए कि सहायतुल अंबिया की दलाइल बेशुमार दलाइल में से एक दलील मिलती है कि दिल को निकाले जाने के बावजूद भी आप किसी हदीस में नहीं आता कि आपके पर बेहोशी तारी हो गई और खून के फुफारे फूट पड़े। और शरह सदर ये कोई यानी मतलब किनायती अंदाज की बात नहीं है, शरह सदर एक मानवीय अंदाज की बात नहीं है, हकीकत में आपके सीने मुबारक को दिले नाफ तक चिरा गया, शक किया गया, शरह किया गया,
जैसा कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला क्यों ये बचपन से लेकर बड़े होने तक 10 साल तक आपकी खिदमत में आपके घर में रहे, आप फरमाते हैं सीने, सीने का मतलब यानी कि जो सिया जाता है, तो आप फरमाते हैं कि आपके सीने को शक करके फरिश्तों ने जो सिया था उस सिए हुए निशानात को मैं देखा करता था, क्योंकि आप घर में रहने की वजह से कभी यानी आपके सीने मुबारक से चादर हट जाती थी तो कई मरतबा आपको मौका मिलता था, इसलिए आपने फरमाया कई मरतबा मैंने उस सीने के मुकाम को, उस जो सिए गए थे सीने पर उस यानी शरह सदर के उसके मुकाम को देखा करता था। अब क्यों, यूँ तो अल्लाह का हबीब तो नहीं पहले ही से पाक है, लेकिन मज़ीद ये कि जो ऐसा मुकाम कि जहाँ किसी बशर तक यानी को रसाई नहीं हुई है, ऐसा मुकाम कि जहाँ फरिश्ता भी नहीं गुजर सकता सिद्दतुल मुंतहा के आगे, उस मुकाम के एतबार से अल्लाह ताला चाहता था कि वो कैफियत व अनवार को के ज़रिए से आपके सीने को पुर किया जाए, इसलिए यानी ये शरह सदर हुआ, इसलिए आपके कलम मुबारक को ख़ास अंदाज से अनवार से पुर किया गया। अब उसके बाद मस्जिद हराम से कहाँ ले जाया जा रहा है, मस्जिद अक्सा, डायरेक्ट आसमानों की तरफ सैर नहीं होती बल्कि इसी ज़मीन पर जो मस्जिद अक्सा है। अक्सा के माने क्या है, आप तो कई मरतबा सुने, कभी गौर किया अक्सा के माने क्या है, अक्सा माने यानी इंतहाई दूर, इंतहाई दूर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री, जैसे बिग बिगर बिगेस्ट, कसियन दूर, अक्सा माने बहुत दूर। बहुत दूर क्यों कहा गया, उस वक्त पूरे रुए ज़मीन पर दो ही मस्जिदें थे, एक मस्जिद हराम और मस्जिद बैतुल मुक़द्दस, ये दोनों के अलावा कोई तीसरी मस्जिद दुनिया में नहीं थी। तो मस्जिद अक्सा तो ठीक है, यानी जब दो ही मस्जिदें थी, ये मस्जिद अक्सा किसने बनाई, मशहूर तो मारूफ तो ये है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाई, लेकिन रिवायत में आता है कि सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फर्ज़ हज़रत, क्योंकि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फ़लस्तीन जब मुंतकिल हो गए तो आपके तमाम अनी औलाद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, सबका ये मुकाम रहा, ये मुल्क शाम और ये फ़लस्तीन वगैरह, ये मस्जिद अक्सा के अतराफ़ अकनाफ़। तो चुनाचे बताया गया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही ने बाज़ रिवायत के बाद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने बुनियाद रखी थी, लेकिन बाज़ाब्ता मस्जिद की तामीर किसने की, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसकी तामीर की। तो चुनाचे अब उस वक्त सारे आलम में रब की इबादत गाह कनीसाएँ वगैरह यहूदियों के थे, लेकिन मुसलमानों के जो इबादत गाह थे वो दो ही थे, एक है मस्जिद अक्सा और मस्जिद हराम। तो फिर बहुत दूर क्यों कहा गया, दूर भी काफ़ी हो जाता था, और भी मस्जिदें होती तो ये कहा जा सकता था कि इसके एतबार से बहुत दूर है, इसमें इशारा मिल रहा है इस अक्सा के दरमियान और एक कसीजुन अभी में अरे दूर और एक मस्जिद बनने वाली है करीब, वो मस्जिद नबवी अभी ताबीर नहीं हुई थी। आप बोलेंगे हो सकता है ख्याल करें, अरे आप मस्जिद नबवी को छोड़ दे रहे, मस्जिद नबवी कब बनी, जो अल्लाह के हबीब मक्के मुकर्रमा से जब मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाते हैं तो जब कहीं जाकर मस्जिद नबवी की बुनियाद अमल में आती है, उस वक्त सिर्फ वही मस्जिद थी मस्जिद अक्सा, सबसे दूर की मस्जिद, दूर नहीं फरमाया बहुत दूर, क्योंकि और एक दूर पर एक मस्जिद बनने वाली है जिसको कहा जाएगा मस्जिद नबवी, इशारा भी गया इसमें फरमा दिया गया मस्जिद अक्सा अल्लज़ी बैतुल मुक़द्दस क्यों ले जाया गया, अभी मैंने अर्ज़ किया ताकि ये मेराज की दलील बन जाए, ये मेराज की दलील बन जाए ताकि दुश्मन भी एतराफ़ करे वाकई ये आपने यकीनन ये सफ़र किया है। ये बात और है कि मैं हसद विनाद से उन्होंने बावजूद ये कि वो समझते थे लेकिन उन्होंने इनकार किया इस बात का। तो अब मस्जिद अक्सा में क्या हुआ, कई रिवायतों में मेराज के मौके पर आपने सुना कि सारे के सारे अम्बिया मस्जिद अक्सा में आपके मुंतज़िर थे, वो अम्बिया जो इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके थे, कोई 1000 साल, कोई 2000 साल, कोई 4000 साल, कोई 6000 साल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सारे के सारे अंबिया ने आपका इस्तकबाल किया, हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अदा इकामत दी, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अंबिया की इमामत फरमाई, सारे अंबिया ने आपके इख्तिदा में नमाज अदा की। जब आपने सलाम फेरा तो सीयर की किताब में आता है, रिवायत में आता है कि सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि या नबी अल्लाह, कि जितने अंबिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप तक भेजे गए आपके पीछे उन्होंने नमाज अदा फरमाई, सारे के सारे अंबिया ने आपके पीछे नमाज अदा फरमाई, इसलिए आला हज़रत ने क्या खूब कहा, नमाज अक्सा में था यही सिर, आया हो माने अव्वल आखिर, आया है आया हो माने अव्वल आखिर के दस्त बस्ता है पीछे हाजिर, जो सल्तनत आगे कर गए थे, यानी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी मतलब ये कि सबसे आपके नूर को पहले पैदा किया गया आखिर में भेजा गया, ये माना आया हो जाए कि यकीनन सारे के सारे अंबिया के आप इमाम हैं, आप सरदार हैं, आप सैयदुल अंबिया हैं, इसलिए अल्लाह ताला ने मस्जिद अक्सा में सारे अंबिया को जमा किया, इसलिए भी जमा फरमाया अंबिया की अजमत को बयान किया जाए, बताया जाए कि देखो कि अंबिया अल्लाह मैंने अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने अपने
مقرب بندوں کو انبیاء کو یہ مقام عطا کیا, اگر چاہے تو وہ میری مشیت سے ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی اس صفحے ہستی پر, اس زمین پر اپنی قبروں سے آ سکتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, جن کی اس دنیا سے پردہ فرما کر ہزاروں سال ہو چکے تھے, لیکن کہاں آئے؟ یہ واقعہ زمین کے اندر نہیں ہوا, یہ واقعہ آسمانوں کے اندر نہیں ہوا, اسی صفحے زمین پر ہوا جس میں ہم چلتے پھرتے رہتے بستے ہیں, اسی نیل گو آسمان کے نیچے واقعہ پیش آیا. تو پتہ چلا کہ اس سے حیات الانبیاء کا ثبوت ملتا ہے, جب انبیاء کرام ہزاروں برس بعد اس صفحے ہستی پر آ سکتے ہیں, کیا اللہ کی مشیت سے سید الانبیاء رحمت العالمین قاتب نہیں آ سکتے؟ یقیناً آ سکتے ہیں. اس لیے کئی بزرگوں نے اپنی محفلوں میں اللہ کے حبیب کو بھی دیکھا, آج بھی اللہ کے حبیب زندہ ہے. یہ دلیل بتانے تاکہ دلیل قائم ہو جائے, اس لیے کئی اس کے اسرار ہے کہ جو بیت المقدس میں انبیاء کو جمع کیا, اس میں سے ایک راز ان کی حیات کو بتانے کا بھی ہے کہ کل جس عظیم جامع نظامیہ کے بانی شیخ الاسلام عارف اللہ مولانا حافظ محمد انور اللہ شاہ فاروقی فضیلت جنگ علیہ رحمہ کے عرس مقرر ہے کہ کل بعد نماز عصر سے لے کر سالانہ جلسہ ہوتا ہے, مغرب کے بعد ختم قرآن وغیرہ محفل منعقد ہوتی ہے, تو یہ ہمیں عرض کر رہا تھا حیات الانبیاء کا یہ عالم ہے, تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا عالم کیا ہوگا؟ اور حیات, اور خاص طور پر مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ میں نے موسیٰ کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. یہ بتانے کے لیے یہ قبر میں ہے یہ, لیکن تھوڑی دیر میں کہاں ہے وہ؟ بیت المقدس میں, لمحے میں بیت المقدس میں ہے. یہ اللہ کے حبیب نے تعین بھی فرما دیا کہ دیکھو یہ خبروں سے ہی آئے ہیں, یہ خبروں ہی سے آئے ہیں, اس لیے خصوصیت سے فرمایا کہ میں نے موسیٰ کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. تو میں عرض کر رہا تھا تو حیات الانبیاء کے بارے میں اللہ کے حبیب کی حیات کا کیا کہنا, کہ شیخ الاسلام عارف اللہ مولانا حافظ محمد انور اللہ شاہ فاروقی فضیلت جنگ علیہ رحمہ بانی جامع نظامیہ فتوحات مکیہ ادرس تصوف کی انتہائی اعلیٰ کتاب ہے, جسے علماء بھی نہیں سمجھ سکتے جب تک کہ وہ کسی صاحب دل سے, کسی عارف اللہ سے اس کا درس حاصل نہ کرے. صرف عربیت کی بنیاد پر کوئی عالم بھی اسے بغیر کسی اہل اللہ سے استفادہ کیے بغیر اس کتاب کا ترجمہ پڑھ کر اس کا معنی نہیں سمجھ سکتا. اس لیے اس درس میں صرف انہی کو آنے کی اجازت تھی شیخ الاسلام کے, کہ جو علماء تھے انہی کو درس دیا کرتے تھے. دن میں تو جو درس دیا کرتے تھے وہ طلبہ کو سب عام درس دیا کرتے تھے, لیکن رات کے وقت عشاء سے لے کر جب تک بھی چلتا تھا تہجد کے وقت تک, کبھی 12 بجے, کبھی 1 بجے, کبھی تہجد تک, یہ درس کا سلسلہ جاری رہتا تھا جس میں علماء ہی کو آنے کی اجازت تھی. اس کے جو مفاہیم معنی اندر لگائیے کہ جسے علماء سمجھنا مشکل ہو, تو یقیناً کبھی کبھی بڑے بڑے استاذ کو بھی بعض وقت اس میں اس کے تفہیم میں کچھ نہ کچھ دشواری یقیناً ہو جاتی ہے. علماء کو درس دینا, جس کتاب کا علماء کو درس دیا جاتا ہے, ایک مرتبہ کا موقع ہے کہ ایک اس میں ایک ایسا درس کا ایک ایسا حصہ آ گیا تھا کہ جس کی تفہیم میں رکاوٹ پیدا ہو رہی تھی, تو آپ نے اپنی توجہ کو اسی وقت رحمت العالمین خاتم النبیین علیہ السلام کی طرف مبذول فرمائی, آپ کی جانب توجہ کی, یا رسول اللہ اس مسئلے کو حل کر دیجئے درس کے وقت. یہ کیسے پتا چلے, کون بیان کرتے ہیں؟ آج کی ایک مریدہ تھی جو صاحب کشف تھی, تو بتایا جاتا ہے کہ اکثر ان کا کشف جو انہوں نے دیکھا, ایک نہیں تجربے سے بات ثابت ہو چکا تھا کہ جو آپ کشف میں دیکھتے تھے بالکل واقع ہوا کرتا تھا. فرماتے ہیں کہ میں نے کشف میں دیکھا کہ جو ہی آپ نے توجہ فرمائی, یہاں سے لے کر مسجد نبوی تک پوری فضا پر انوار ہے, اللہ کے حبیب صحابہ کے ساتھ مصروف ہے درس میں, اور صحابہ کو روکا اور کہا کہ میرا بچہ حلے مضمون سے قاصر ہو گیا ہے, تھوڑی دیر توقف کرو. صحابہ کے سے توجہ کو ہٹا کر فرمایا میرا بچہ, کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ کہ حضرت بانی جانے نے اللہ عنہ. تو چنا جو ہی توجہ کرتے ہیں اسی وقت مضمون حل ہو جاتا ہے. تو اب اندازہ لگائیے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کی عظمت کا کیا کہنا. اس لیے کئی بزرگوں نے اپنی سر کی آنکھوں سے اپنی مجلسوں میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. جب انبیاء کرام آ سکتے ہیں تو سید الانبیاء تو اور اولا طریقے سے آ سکتے ہیں, لیکن کب؟ جب کہ ان کی اللہ کی مشیت ہو, جب اللہ کے حبیب کی محبت ہو, تب اس کے ارشاد ہوتا ہے کہ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لے جایا گیا, راستے میں بے شمار نشانیوں کو بتایا گیا. الذی بارکنا حولہ,
जिसके अतराफ हमने बरकतें रखी है कि वो मस्जिद अक्सा कौन सी मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा के अदनों को बयान किया जा रहा है कि जिसके अतराफ हमने बरकतें रखी है, अल्लज़ी बारकनाहु लहु। अब अंदा लगाइए कि जिसके अतराफ बरकतें होंगी तो ख़ुद उसके अंदर कितनी बरकत होगी, जब उसके अतराफ बरकतें होंगी तो उसके अंदर तो और ज़्यादा बरकतें होंगी ना। तो अब ये क्यों बरकतें हैं, इसकी बरकतों की दो वजह बताई गई, बरकत होती है दुनियावी, बरकत होती है दीनी। तो ये कहाँ वाक़ है मस्जिद यानी बैतुल मुक़द्दस मुल्क शाम, अब तो लफ्ज़ शाम नहीं रहा, अब जिसको फ़लस्तीन कहा जा रहा है। तो यहाँ दुनियावी बरकतों का क्या कहना कि बेशुमार बागात वगैरह जैतून के दरख्त पाए जाते हैं। दीनी बरकतों का आलम यह है कसरत से अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक बेशुमार अंबिया इकराम कहाँ आए, इसी मुल्क शाम में आए, मुल्क शाम में आए और मस्जिद अक्सा में नमाज अदा की। तो एक इशारा ये भी मिल रहा है कि अल्लाह ताला ने हमारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने में सारे अंबिया के कमालात को जमा फरमाया। कल के दिन कोई यहूदी ईसाई ये ना कह दे मस्जिद अक्सा जो अजमत वाली है तुम्हारे हबीब को शरफ हासिल नहीं है, इसलिए अल्लाह ने डायरेक्ट आसमानों में नहीं बुलाया, मस्जिद अक्सा में ले जाकर उनकी इमामत करवाया, उनकी इमामत में उनकी नमाज को अदा कराया कि देखो ये अंबिया के भी इमाम है। तो कल क़ियामत तक कोई यहूदी नसरानी ये जबान ना खोल सके कि हमारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे के बारे में, इसलिए मस्जिद अक्सा को ले जाया गया और सारे अंबिया कि आपने इमामत फरमाई कि जिसके अतराफ़ बरकतें अल्लाह ने रखी है, तो ताकि हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात में से जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जामियत में से वो भी शरीक हो जाए मस्जिद अक्सा। बाज़ रिवायत में आता है कि मस्जिद अक्सा के सुतूनों ने यानी रूहुल बयान में कि तमन्ना की थी अल्लाह बेशुमार अंबिया किराम का शरफ मुझे अता फरमाया, लेकिन सैयदुल अंबिया के दीदार से मैं महरूम हूँ, उन्हें भी यानी मुझे उनके शरफ से उनके दीदार से मुशरफ फरमा। क्योंकि जब सुतून हन्नाना रो सकता है, बुखारी मुस्लिम तिरमिज़ी में सुतून हन्नाना यानी ये सुतून कैसे कह सकते हैं जो अखल के यानी मतलब जो गुलाम हुआ करते हैं कहेंगे सुतून कैसे कह सकते हैं, तो कहीं सुतून हन्नाना कैसे रो सकता है, कहीं दरख्त की शाख भी रो सकती है, तो ईमान वाला कहेंगे रो सकती है अल्लाह के हबीब में, जब दरख्त की शाख अल्लाह के हबीब के यानी फिराक की वजह से रो सकती है तो यकीनन मस्जिद अक्सा के सुतून भी अर्ज कर सकते हैं कि रब्बुल आलमीन उनके दीदार से मुशर्रफ फरमा। तो मस्जिद अक्सा में क्या किया गया कि बताया गया कि जो सिवारियाँ यानी उसके पत्थर को जो वहाँ उसका चट्टान था जो सकरा है, एक हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उंगली डालते उसमें सुराख हो गया, सुराख करने के लिए फरिश्तों के लिए अंबिया के लिए औज़ार की ज़रूरत नहीं होती, इशारा फरमाते अल्लाह ताला फरमा देता है। तो उसके अंदर उसको उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी सवारी को मादा, ये इशारा है कि देखो चाहे तो उनकी अगर बुराख कि जिस बुराख को भेजा गया था जिसका जिक्र नहीं कर सका मैं, बुराख एक ऐसी सवारी को भेजा गया जहाँ उसकी निगाह पड़ती वहाँ उसका कदम पड़ता, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुराख की लगाम उस बुराख की रिकाब किसने थामी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने थामी, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने थामी, उस बुराख को बांधा गया। इशारा है यकीनन तवक्कुल, तो यकीनन यानी तवक्कुल इसका नाम नहीं है कि असबाब का इख्तियार ना किया जाए, तवक्कुल इसको कहते हैं कि असबाब का इख्तियार किया जाए, भरोसा सबब पर ना हो भरोसा रब की ज़ात पर हो, इसलिए यानी बुराख को सवारियों को बांधा गया हमें तवक्कुल की तालीम दिलाने के लिए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जब हज़रत अबू सुफियान अब इस्लाम नहीं लाए थे, उस वक्त का वाक़िया है जब मुल्क शाम के लिए तिजारत के लिए गए, कैसर जो रूम का बादशाह है उस कैसर रूम के बादशाह के पास जब यह तिजारत की काफिला अबू सुफियान का गया, तो उसी वक्त उस वक्त की बात है कि हज़रत दिहिया जो हुज़ूर के सहाबी है उस मौके पर पहुँचे थे, तो कैसर ने अहले मक्का से पूछा इस नबी के औसाफ को, क्योंकि ये जमात अबू सुफियान उनके अभी इस्लाम नहीं लाई थी, तो अब उन्होंने नबी के जो जो औसाफ बयान कर उसने पूछा बयान करते चले गए, लेकिन वो कहते हैं कि मुझे झूठ कहने की हिम्मत नहीं रही, उनका कबीला कैसा है उनके औसाफ कैसे हैं उनके अखलाक कैसे हैं, तो मुझे जो है बयान करना पड़ेगा पड़ा, क्यों इसलिए अगर मैं झूठ कहता तो मेरे साथियों का एतमाद उठ जाता, लेकिन इस बात की भी कोशिश रही कि कहीं कैसर के दिल में इस नबी की मोहब्बत ना बैठ जाए अजमत ना बैठ जाए, कोई ऐसी बात भी करना ज़रूरी था कि नऊज़ बिल्ला उनके एतबार से उस नबी की अजमत का यानी अजमत साबित ना हो, इसलिए मैंने उन बातों में एक बात मिला दिया, उन बातों में क्या बात मिला दिया, हाँ एक बात ज़रूर है वह दावा करते हैं कि रात के थोड़े से हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक गए,
उस ज़माने में मस्जिदें असरी आलात नहीं थे, असरी रहवारियाँ नहीं थी कि यानी एक महीने से पहले कोई यानी मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा नहीं पहुँच सकता था, इसलिए यह बईद यानी बिल्कुल नामुमकिन इम्पॉसिबल बात थी, इसलिए मौका था कि उनकी अजमत यानी अल्लाह के हबीब की अजमत को उनके अपने ख्याल से कम करने का मौका मिला। ये समझ रहे थे कि उतने में उसी कैसर के बहुत बड़े पादरी ने जो उसी मस्जिद में बैठा हुआ था कि मैं भी इस बात का एतराफ़ करता हूँ कि अल्लाह के हबीब ने वहाँ नमाज अदा की। तो मलिक रूम कैसर हैरान हो गया, तुझे कैसे पता चला? तो उसने कहा कि वो तमाम पादरियों का बड़ा पादरी था जो मस्जिद बैतुल मुकद्दस की निगरानी उसके ज़िम्मे थी। जब सब के सब इशा के बाद नमाज से फारिग हो जाते तो उस मस्जिद का के सारे दरवाजे जब तक बंद ना हो जाए तो उस वक्त तक वहीं रहता। तो हमने सारे मस्जिद के दरवाजे बंद कर दिए। उसने कहा एक रात ऐसी थी मस्जिद के सारे दरवाजे बंद कर दिए, मस्जिद का जो मेन दरवाज़ा था उसे लाक बंद करने की कोशिश की लेकिन बंद नहीं कर सके। सबक समझ में नहीं आ रहा था, आगे जाके देखा पीछे जाके देखा ये बंद होने का नाम ही नहीं लेता। सारे के सारे जितने लोग मस्जिद के यानी जो निगरानकार थे सबने कोशिश की लेकिन ऐसा मालूम है चट्टान है जो जिसको हटाया नहीं जा सकता। हैरान हो गया कि क्या बात है, ये क्या फ़लसफ़ा है, मस्जिद का दरवाज़ा ज़िंदगी में कभी अपने ऐसा वाक़िया हमने नहीं देखा कि मस्जिद का दरवाज़ा बंद होने का नाम नहीं लेता। तो आपने ठीक है छोड़ दिया जाए, अल्लाह की मर्ज़ी, कल सुबह किसी बड़े को बुलाकर किसी कारपेंटर को बुलाकर दरवाज़े को दुरुस्त किया जाएगा। तो छोड़कर हम चले गए। जब सुबह आए तो क्या देखते हैं कि मस्जिद का दरवाज़े आसानी से छोटा बच्चा ही बंद कर दे सकता, आसानी इतना आसान हो गया। उसके बाद हमने देखा कि पत्थरों में सुराख है, तो क्योंकि अहले किताब किताबों में अल्लाह के हबीब के सारे औसाफ आ चुके हैं कि सफ़र भी करेंगे, मेराज भी होगी, अक्सा जाएंगे, इसलिए मुझे यकीन हो गया कि आज की रात वो अजीम वाक़िया पेश आया कि यहाँ अंबिया किराम ज़रूर आए होंगे, खातिब नबी ज़रूर आए होंगे, इसलिए मुझे यकीन हो गया। ये इब्न कसीर अल्लामा इब्न कसीर ने इस रिवायत को तफ़सीर इब्न कसीर में नकल फरमाया। तो उस मस्जिद अक्सा से अब कि जिसके अतराफ़ अल्लाह ने बरकत किस लिए बरकत रखी, अंबिया किराम की वजह से, कसरत अंबिया की वजह से। तो पता चला कि अल्लाह के मुकर्रब बंदे अंबिया किराम की वजह से ज़मीन के जो खित्ते हैं वो भी अजमत वाले हो जाते हैं। तो मस्जिद हराम की वजह क्या है, फजीलत क्या है, बेश एक तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उसकी बिना रखी, फिर उसके बाद तूफ़ान नूह मिट गया और खसूसियत हज़रत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम यानी काबे के बानी कहलाए, फिर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उसकी तामीर हुई, कई अंबिया किराम का ताल्लुक से रहा, इसलिए अल्लाह ने मस्जिद हराम को अदीम अजमत अदा फरमाई। और मस्जिद नबवी की फजीलत क्या है, मस्जिद नबवी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बिना रखी, इसलिए अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि मस्जिद नबवी में नमाज़ अदा करना के मुख्तलिफ रिवायत आई हैं। आखिरी रिवायत जो हमें मिलती है कि एक नमाज बाज़ रिवायत 25,000, बाज़ रिवायत में आखिरी रिवायत जो है 50,000, क्योंकि आखिरी रिवायत को उम्र लिया जाता है। मस्जिद नबवी अदा करना एक नमाज 50,000 नमाज़ों के बराबर, और बैतुल मुक़द्दस में नमाज अदा करना 25,000 नमाज़ों के बराबर, और बाज़ रिवायत के मुताबिक मस्जिद नबवी के बराबर यानी 50,000। लेकिन ये उमूमन फ़ुक़हा के मुतय्यन है, सबसे ज़्यादा सवाब मस्जिद हराम का, उसके बाद मस्जिद नबवी का, उसके बाद मस्जिद अक्सा का। अब अगर कोई इसलिए बताया गया कि एक रिवायत में आता है कि अगर कहीं वाकई किसी मुकाम पर कस्द करके सवाब की नीयत से अगर जाने के लायक अगर कोई मस्जिदें हैं तो तीन मस्जिदें हैं, मस्जिद हराम, मस्जिद नबवी, मस्जिद अक्सा, और दुनिया की सारी मस्जिदों का सवाब बराबर है। कोई कसम खा लिया कि मेरा काम अगर हो जाए तो मैं मक्का मस्जिद में नमाज़ पढ़ूँगा, अगर वो इस दूल्हे कान नवाब की मस्जिद में नमाज़ अदा कर लेगा तो फ़ुक़हा किराम फरमाते उसकी ख़त्म पूरी हो गई, कोई नज़र कर लिया, ज़रूरी नहीं कि मक्का मस्जिद जाके नमाज़ पढ़े कि सब मस्जिदें बराबर है। कसम खा लिए कि मैं जाकर यानी फ़लाँ फ़लाँ दिल्ली की जाए मस्जिद नमाज़ पढ़ूंगा, अगर कोई मक्का मस्जिद नमाज़ पढ़ लेंगे तो उसकी नज़र पूरी हो जाएंगी। लेकिन अगर कोई कसम खा ले मेरा काम हो जाए तो मैं मस्जिद हराम बैतुल्ला में नमाज़ अदा करूँगा, उसकी कसम पूरी नहीं होगी, उसकी नज़र पूरी नहीं होगी जब तक कि बैतुल्ला में नमाज़ अदा ना करे। कोई कसम ये खा ले मेरा फ़लाँ काम हो जाए तो मैं मस्जिद नबवी में नमाज़ अदा करूँगा, तो मस्जिद नबवी में अगर पढ़ेगा तो नमाज होगी या मस्जिद हराम जो उससे बढ़कर जहाँ नमाज का सवाब है, अगर मस्जिद अक्सा और दूसरी मस्जिद नमाज़ पढ़ेगा तो उसकी उसका कसम और नज़र पूरी नहीं होगी। कोई कसम खा ले कि मेरा फ़लाँ काम हो जाए तो मस्जिद अक्सा में अदा करूँगा नमाज, तो मस्जिद अक्सा में अदा कर ले या मस्जिद नबवी में अदा कर ले या मस्जिद हराम में अदा कर ले, उसकी कसम पूरी हो जाएगी।
तो अब बल्कि हम ये कह सकते हैं मस्जिद अक्सा को ये जो फजीलत मिली, मस्जिद अक्सा तो अम्बिया किराम की वजह से फजीलत वाली थी ही पहले ही से, लेकिन नमाज पढ़ने के बारे में जो सराहत मिलती है 25 से 50 हज़ार यानी नमाजों के बराबर, कि अल्लाह के हबीब के नमाज से पहले कोई इसे ऐसे शहर शोहरत नहीं थी कि यहाँ की नमाज इतनी फजीलत वाली है। हम ये कह सकते हैं कि मस्जिद नबवी की आपकी नस्बत की वजह से जब यहाँ की नमाज सारे मस्जिदों से अफजल वाला हुई, अल्लाह के हबीब के मेराज की नमाज की वजह से मस्जिद अक्सा की नमाज का मरतबा ही बढ़ गया। वजह यह है, अजमत वाली जरूर थी लेकिन ये नमाजों का ये खुसूसी सवाब यानी किस वजह से हुआ, अल्लाह के हबीब के इमामत की वजह से, नमाज के अदा करने की वजह से। वो मस्जिद अक्सा कि जिसके अतराफ़ अल्लाह ने बरकतें रखी है, इसलिए ये मेरा का वाकया हुआ। अल्लाह ताला फरमाता है कि लिनुरियाहु मिन आयातिना, ताकि हम आपको अपनी निशानियाँ दिखाएं, बेशक वही सुनने वाला देखने वाला है। क्योंकि अब ये निशानियाँ तो बताया गया कि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा ये ज़मीन की निशानियाँ हैं, ज़मीन की निशानियाँ। अब जो निशानियों का जिक्र आ रहा है कौन सी निशानियाँ, वो आसमान की निशानियाँ हैं जो इससे आला अरफा है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं हम दिखाएं, अल्लाह दिखाएगा तो यकीनन जो आला अरफा दिखाएगा, क्योंकि वक्त यानी इतना नहीं है कि इसकी तफसील बयान की जा सके। इंशाअल्लाह ताला इस आयत करीमा लिनुरियाहु मिन आयातिना इन्नहु समीउन बसीर के जो आसमान ज़मीन आसमान की सैर अल्लाह का दीदार, इंशाअल्लाह ताला इसका ततिमा और आगे अगली आयात वगैरह की तफसीर आइंदा बयान की जाएगी। इसी पर इख्तिताम करता हूँ, आखिर दुआ करता है अल्लाह हमें सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को समझने और आप समझने की तौफीक अता फरमा, और खुसूसी मोहब्बत हमारे कुल में पैदा फरमा। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की मोहब्बत हमारे कुल में पैदा फरमा, और हमें अपने अवामिर का पाबंद नवाज इतना की तौफीक अता फरमा, और हमारी बात में खुशू खुशू इखलास अता फरमा, और हमें कल हलाल सदक मकाल की तौफीक अता फरमा, और हमारा कातिम अल-खैर फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।